क्या आपका बच्चा भी है खांसी से परेशान? तो घबराने की नहीं है आपको कोई ज़रूरत, क्योंकि आज मैं जो होम रेमेडी आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इफेक्टिव है। टेंशन बिल्कुल ना लें। आपको क्या करना है, आपको करना बस इतना है, आपको लेना है 1/2 टेबल स्पून हनी यानी कि शहद, और उसमें आपको अदरक और तुलसी की पत्ती का जूस निकाल कर उसमें डालना है और उसको हल्की सी गर्माहट देकर अपने बच्चे को दिन में 2 बार देनी है, सुबह और शाम। 2 दिन में ही आपके बच्चे की खांसी जूम हो जाएगी। ट्राई इट।